वेलकम बैक टू माय न्यू यूट्यूब चैनल जय भीम क्लिनिक में आपका स्वागत है। मैं आप लोग के सामने एक ऐसी मेडिसिन का नाम बताने जा रहा हूँ जिसका नाम है ये टोडेक्स सिरप। ये टोडेक्स सिरप है, टर्की कंपनी का आता है और इसकी जो एमआरपी है आप देख सकते हैं 105 रुपये है। और इसकी जो कंपोजिशन है डेक्सोमेथर्पन और फेनरफेनरियामिन और क्लोरफेनरियामिन। और जो डेक्सोमेथर्पन जो है 10 mg है और क्लोरफेनरियामिन जो है 2 mg है और फेनरफेनरियामिन जो है 5 mg है। ये ड्राई कफ के लिए है, जिसको बलगम, छाती में बलगम जमा हुआ है, सर्दी है, हल्का जुखाम भी है, आँख से पानी बह रहा है, छींकते छींकते परेशान है, कफ जमा हुआ है, ऐसा लग रहा है कि गले में अटका हुआ है, वो सब चीज़ में ये बहुत अच्छी रिजल्ट है इसकी। और जो एक और जो खांसी का जो सिरप है, जो सर्दियों में अक्सर डॉक्टर द्वारा लिखी गई परचेस वाली दवाई है, जिसका नाम है रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप। रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप है जो सिप्ला कंपनी का आता है और जिसकी जो एमआरपी है 105 रुपये है। और इसकी जो कॉम्पोजिशन जो है, कॉम्पोजिशन इसकी है डेक्सोमेथर्फन 10 mg और क्लोरफेनरियामिन मेल्टेड 2 mg। और ये भी ड्राई कफ के लिए है, जो कि डेक्सोमेथर्फन जो है कफ को बाहर निकालता है और क्लोरफेनरियामिन जो है हल्का सा खराश रहता है, बलगम जमा हुआ है, सर्दी है, नाक से पानी बह रहा है, उसमें इसकी बहुत अच्छी रिजल्ट है। और इसकी जो साइड इफ़ेक्ट है वो बहुत ही कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। जैसे इसकी साइड इफ़ेक्ट है कि हल्का सा पेट में दर्द होना या जी मचलाना या रैसिस हो जाना, इसकी यही साइड इफ़ेक्ट है। और ये टोडेक्स सिरप है, इसकी जो साइड इफ़ेक्ट है इसका भी साइड इफ़ेक्ट कोई ज़्यादा नहीं है, कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। और ये जो सिरप है इसकी जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट जो है जी मचलाना, पेट में दर्द होना, रैसिस हो जाना, सूजन आ जाना, यही इसकी साइड इफ़ेक्ट है। और ये जो है 5 वर्ष से ऊपर के बच्चे को ही देना चाहिए, 5 वर्ष से नीचे के बच्चे को नहीं देनी चाहिए। और ये बिना डॉक्टर की द्वारा सलाह से नहीं लेनी चाहिए। अगर मेरी चैनल पे नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन घंटी को दबाएं। अगर ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए इंतज़ार करें। जय भीम।